माय नेम इज दिवांशु सक्सेना। वेलकम टू द चैनल फार्मा दादा। आज के लेक्चर में हम नेक्स्ट टॉपिक शुरू करेंगे अपना ड्रग्स एक्टिंग ऑन कफ। और आज के लेक्चर में हम सिर्फ कफ के बारे में जानेंगे। थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखेंगे कफ क्या होता है और कफ कैसे होता है। ठीक है, तो कफ बेसिकली आपने बहुत नॉर्मल चीज है ये कि कफ जो होता है सर्दी जुकाम में काफी ज्यादा हो जाता है। ठीक है, थोड़ा सा स्टिकी म्यूकस टाइप का बाहर निकलता है, एक्सपेल आउट होता है शरीर से बाहर, माउथ से। ठीक है, तो वो एक्चुअली होता क्या है। ठीक है, तो कफ एक जो है आपका प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स। अब आप तो ये कहोगे भैया आपने बस रटी रटाई बात कह दी। प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स बात तो समझो उसकी है क्या। प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स का मतलब है कि आप जो इनहेल कर रहे हो, आपके जो रेस्पिरेटरी पैसेज में जो गंदगी जा रही है, जो इंप्योरिटीज जा रही है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, उसको लंग्स के अंदर तक ना जाने के लिए, तो ये कफ क्या करता है, उसको एक्सपेल आउट कर देता है। उसको क्या कर देता है, एक्सपेल आउट कर देता है, जिसकी वजह से लंग्स में क्लियरिफिकेशन बना रहता है, वो साफ सुथरा वहां पे बना रहता है। ठीक है, तो ये होती है कफ की बात। कफ जो होता है वो किस किस वजह से हो सकता है। बेसिकली कोई अगर इन्फेक्शन हो बॉडी में, यानी कि रेस्पिरेटरी पैसेज में कोई इन्फेक्शन हो, उसकी वजह से। दूसरा प्लूरल डिजीजेस मतलब लंग्स की कोई डिजीज है तो। और मैलिग्नेंसीज मतलब यानी कि कोई ट्यूमर हो या कैंसर वगैरह हो। ठीक है, तो इन तीन वजह की वजह से आपको कफ मोस्टली इन केसेस में देखा गया है, इन्फेक्शन, प्लूरल डिजीज या मैलिग्नेंसीज। ठीक है, ये होते कैसे हैं, बिकॉज एक मैकेनो या फिर और कीमो रिसेप्टर के स्टिमुलेशन से, मैकेनो और कीमो रिसेप्टर के स्टिमुलेशन से। ये कहां पाए जाते हैं, ये जो है आपके रेस्पिरेटरी पैसेज में पाए जाते हैं। ठीक है, लंग्स में आपका स्ट्रेच रिसेप्टर पाया जाता है, अगर वो स्टिमुलेट हो जाता है तो भी कफ प्रोड्यूस होता है। स्ट्रेच रिसेप्टर अगर स्टिमुलेट हो जाए तो भी कफ होता है। बेसिकली कफ आपके दो तरीके के होते हैं। कौन कौन से, प्रोडक्टिव और नॉन प्रोडक्टिव और नॉन प्रोडक्टिव। प्रोडक्टिव में क्या है, प्रोडक्टिव इसलिए क्योंकि ये कफ जो है कराते हैं। ठीक है, इसमें स्प्यूटम की मात्रा जो होती है, वो स्प्यूटम की और म्यूकस की जो मात्रा होती है वो ज्यादा होती है। और इसमें नॉन प्रोडक्टिव में स्प्यूटम और म्यूकस नहीं रहता, तो मतलब ये है कि ये आपकी थोड़ी सी गीली वाली खांसी जिसमें कफ निकलता है, म्यूकस निकलता है। नॉन प्रोडक्टिव मतलब सूखी खांसी, बिना मतलब के आपको सूखी खांसी आने लगती है। ठीक है, प्रोडक्टिव को ही हम यूजफुल कफ के नाम से जानते हैं और इसको जानते हैं नॉन यूजफुल के या फिर यूजलेस के नाम से जानते हैं। ठीक है, यूजलेस के नाम से जानते हैं। इसका सप्रेशन जो है करना जो है डिजायर्ड थिंग है, यानी कि हम इसको करेंगे ही करेंगे, यानी कि इसका सप्रेशन हमें करना ही है। बेवजह अगर सूखी खांसी आती है तो उसको हमें बंद करना ही करना है। लेकिन अगर आपको बहुत ज्यादा इन्फेक्शन है कहीं ना कहीं और जो है कंजेशन सा हो रहा है, अगर आपका वो जो मटेरियल है, जो इरिटेंट मैटर है, वो अगर बाहर नहीं आ पा रहा है, तो उसमें हम इसका सप्रेशन नहीं करेंगे, क्योंकि कफ जो है वो यहाँ पे गुड है, हमारे लिए सेहत के लिए गुड है। तो वो क्या करेगा, जो हमारा प्रोडक्टिव कफ है, वो कफ क्या करेगा, जो इरिटेंट मैटर है उसको वो बॉडी से एक्सपेल आउट कर देगा। तो ये हमारा क्या है, इसका सप्रेशन हमें नहीं करना चाहिए। अगर इसका हम सप्रेशन कर देंगे तो कंजेशन और बढ़ जाएगा, इन्फेक्शन और बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से काफी सारी दिक्कतें हो सकती हैं। ठीक है, तो ये थी हमारी कफ की बात। और अगर बात करें कि जो है ये कैसे ठीक होते हैं, प्रोडक्टिव कफ और नॉन प्रोडक्टिव कफ। ये प्रोडक्टिव कफ जो होता है इसमें हम एक्सपेक्टोरेंट देते हैं। क्या देते हैं, एक्सपेक्टोरेंट देते हैं। और इसमें हम एंटीटसिव देते हैं। ये जो ड्रग है, इन ड्रग्स के बारे में हमें आगे लेक्चर्स में पढ़ना है, इसके बारे में, एक्सपेक्टोरेंट के बारे में और एंटीटसिव्स के बारे में। ध्यान रखिएगा कि जो सूखी खांसी होती है उसमें हम एंटीटसिव्स देते हैं, और जो स्प्यूटम वाली खांसी होती है जिसमें म्यूकस बाहर रहता है उसमें हम एक्सपेक्टोरेंट देते हैं। ठीक है, अब हम बात करें मैकेनिज्म की कि किस तरीके से कफ जो है आपका बनता है। ठीक है, किस तरीके से बनता है भाई, अभी मैंने आपको बताया था, स्टिमुलेशन ऑफ मैकेनो और कीमो
कीमो रिसेप्टर जो कि आपके कहाँ पे रेस्पिरेटरी पैसेज में प्रेजेंट होते हैं, ब्रोंकियाई में प्रेजेंट होते हैं, रेस्पिरेटरी पैसेज और ब्रोंकियाई में प्रेजेंट होते हैं। इसी में आप यहाँ पे जोड़ सकते हैं कि स्ट्रेच जो आपके रिसेप्टर्स होते हैं वो लंग्स में प्रेजेंट होता है, उसका भी स्टिमुलेशन होता है तो कफ प्रोड्यूस होता है। इसके बाद में क्या होता है, यहाँ से एफरेंट नर्व यानी कि एफरेंट नर्व, यहाँ से जो आपका ब्रोंकाई है वहां से न्यूरॉन्स जो है सिग्नल्स भेजते हैं टुवर्ड्स द ब्रेन कफ सेंटर। एफरेंट नर्व जो है मूव करती हैं टुवर्ड्स द कफ सेंटर, टुवर्ड्स कफ सेंटर। कफ सेंटर कहाँ होता है, मेड्यूला। मेड्यूला यहाँ पे बड़ी अच्छी चीज यहाँ पे बताई गई है, कफ सेंटर मेड्यूला। कभी कभी ऐसा होता है कि आप खांसी के बारे में सोचते हो तो आपको खांसी आने लगती है, खांसी के बारे में आप सोचते हो तो खांसी आपको आने लगती है। तो बेसिकली हमारा कफ सेंटर जो होता है वो मेड्यूला में होता है, ब्रेन में मेड्यूला में होता है। तो यहाँ पे एफरेंट नर्व्स वहां पे चली जाती हैं, वहां पे न्यूरॉन्स जो है सिग्नल्स वहां प्रोड्यूस करते हैं। फिर वहां से जो नर्व्स आती हैं वो क्या होती हैं, एफरेंट नर्व्स। एफरेंट नर्व्स, ठीक है, वो आपका टुवर्ड्स कहां पे आती हैं, ब्रोंकियाई में और रेस्पिरेटरी पैसेज में। ब्रोंकियाई और रेस्पिरेटरी पैसेज में वहां पे सिग्नल गई ब्रेन में कि भैया आपको खांसी होने वाली है तो आप खांसो, तो एफरेंट ने वहां से फिर आती है कि वहां से फिर जो है कफ का प्रोडक्शन करवाती है। फिर इसके बाद में क्या होता है, यहाँ पे आपके ब्रोंकियल रेस्पिरेटरी और रेस्पिरेटरी पैसेज में वहां पे पहुंच गई है, ब्रोंकिया और रेस्पिरेटरी पैसेज में एफरेंट नर्व पहुंच गई। तब यहाँ पे क्या होगा, कॉन्ट्रैक्शन होता है। क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है। किसका, यहाँ पे आपकी तीन मेन मसल्स जो है काम करती हैं। कौन कौन सी, इंटरकोस्टल मसल्स, इंटरकोस्टल मसल्स, डायाफ्राम, डायाफ्राम और लंग्स। इन तीनों मसल्स का जो है कॉन्ट्रैक्शन होता है और अल्टीमेटली एक नॉइजी सी साउंड आती है। जब आप खांसते हो तो नॉइजी सी साउंड आती है और उसके बाद में एक कफ बनता है, नॉइजी एक्सपायरेशन उसको बोलते हैं, नॉइजी एक्सपायरेशन, और कफ आपका अल्टीमेटली लास्ट में बन जाता है। तो ये आपका है स्टिमुलेशन कैसे होगा, कोई भी अगर आपका एलर्जन आता है, कोई भी इरिटेंट मैटर होता है या रेस्पिरेटरी सिक्रीशंस की वजह से आपका जो है स्टिमुलेशन हो जाता है, किसका, मैकेनो और कीमो रिसेप्टर्स का। उसी के साथ साथ अब यहाँ पे स्ट्रेच रिसेप्टर जो कि लंग्स में प्रेजेंट होते हैं उसके भी स्टिमुलेशन हो जाता है, जिसकी वजह से एफरेंट नर्व कहाँ पे जाती हैं, कफ सेंटर के पास, मेडुला के पास में। फिर वहां से इफरेंट नर्व्स आती हैं कहाँ पे, ब्रोंकियाई और रेस्पिरेटरी पैसेज में। इसके बाद में इंटरकोस्टल मसल्स, डायाफ्राम और लंग्स में, ये तीन मेन मसल्स होती हैं, इसका कॉन्ट्रैक्शन होता है जिसकी वजह से नॉइजी एक्सपायरेशन आता है और कफ का प्रोडक्शन होता है। दिस इज ऑल अबाउट द इंट्रोडक्शन ऑफ कफ। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसकी ड्रग्स के बारे में पढ़ेंगे, एक्सपेक्टोरेंट्स के बारे में, डिमर्सेंट्स के बारे में और एंटीटसर्स के बारे में, ये एक्चुअली में होते कैसे और कौन से इसमें ड्रग्स होती हैं, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन उसका क्या है। तो दिस इज ऑल अबाउट द वीडियो। आपको अच्छी लगी हो और आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे, फेसबुक चैनल पे और इंस्टाग्राम चैनल पे भी आप विजिट कर सकते हैं। उसमें हम काफी सारा कंटेंट डाल रहे हैं, शॉर्ट्स डाल रहे हैं, एमसीक्यूज डाल रहे हैं, वन लाइनर्स डाल रहे हैं और नोट्स में इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको अटैच कर दूंगा, तो उसको प्लीज देखिएगा, उसको प्रेफर करिएगा, उसके साथ साथ पढ़िएगा, आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी। टिल देन प्लीज डू शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। थैंक यू सो मच।